अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हमने आलू बॉयल करने हैं, चिकन भी बॉयल कर लेना है, हरी मिर्ची लेनी है, दादर मिर्च लेनी है, नमक लेना है, सूखा धनिया लेना है और स्पेशल मसाला और काली मिर्चें लेनी है हमने। और ये सब हमने आलू के अंदर सारा कुछ ऐड कर देना है। पुदीना भी लेना है जी। बस ये सब मसाला डालें और फिर इसे अच्छी तरह मिक्स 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 करें और फिर इसमें आप हसीन सी टिक्कियाँ बनाएं। और ये बहुत मज़े के कबाब हम बनाते हैं, अंडे के साथ तलें और बहुत यम्मी से बन जाएंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।